Audio Jungle. Audio Jungle. चार्जिंग आईसी के बाद जो हमारे पास ये डेटा है, ये है स्टेप डाउन आईसी का। इसमें देखिए सभी आईसी है, 4th से लेके 7 जनरेशन में जितनी स्टेप डाउन आईसी यूज हुई है, इनमें से बहुत सी आईसी फर्स्ट, सेकंड, थर्ड में भी यूज हुई है, लेकिन मेरा जो पूरा है 4th से लेके 7 तक के लिए। आपको यहाँ से एक सीक्वेंस भी मिल रहा है। सीक्वेंस कैसे मिल रहा है? तो जैसे आप देख रहे हैं ना, विन पहला सीक्वेंस है, ऑन एलडीओ या मास्टर नेबर मेरा दूसरा सीक्वेंस है। उसके बाद क्या बनेगा? 3.3 वोल्ट एलडीओ, फिर क्या बनेगा? 5 वोल्ट एलडीओ। यही हमारा सीक्वेंस है। आपको रेफरेंस, टॉन्सिल, बीएसटी, एनेबल, मैंने ये सारे के सारे सीक्वेंस आप देखें। यहाँ पर एंड कहाँ हो रहा है? पावर गुड पे। पावर गुड में भी आप देख सकते हैं पावर गुड 1, पावर गुड 2। 1 का मतलब क्या हो गया? 5 वोल्ट का पावर गुड। 2 का मतलब क्या हो गया? 3.3 वोल्ट सेक्शन का पावर गुड। तो इस तरह करके पावर गुड की भी पिने यहाँ पर मेंशन है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे स्टेप डाउन आईसी का पावर गुड बनना, क्योंकि जिस मदरबोर्ड में इस पावर गुड की इंफॉर्मेशन को यूज किया गया है वहां पर ये चेक करना जरूरी है, अदरवाइज हमारा बोर्ड ऑन नहीं होगा। जैसे कि हमने बोला 1.8 वोल्ट ऑलवेज, 1 वोल्ट ऑलवेज का जिस बोर्ड पे कंसेप्ट है, तो उसमें क्या होता है, ज्यादातर इसी के पावर गुड से हमारी 1.8 और 1 वोल्ट ऑलवेज की आईसी एनेबल होती है। अगर पावर गुड में दिक्कत होगा तो वो आईसी एनेबल नहीं होगा, हमारा बोर्ड ऑन नहीं होगा। तो देखिए यही हमारा सीक्वेंस है, किस पिन पे हमें चेक करना है वो दे रखा है। अब कितना वोल्ट आएगा, यहाँ पर कहीं भी वोल्टेज मेंशन नहीं है, किस पिन पे क्या आएगा। तो कॉमन सेंस है, बिन हमारा क्या होगा? 19 वोल्ट है ना। ऑन एलडीओ क्या होता है? ऑन एलडीओ या मास्टर नेबल किसी पे कंसेप्ट है, किसी पे नहीं है। आप देख सकते हो किस पे हमें चेक करना है, किस पे नहीं चेक करना। आपको ये डेटा अगर आपके पास है तो आपको क्लियर पता चल जाएगा कि नहीं मुझे ऑन एलडीओ भी चेक करना है। तो ऑन एलडीओ अगर आप देंगे तो कहीं ना कहीं क्या होता है, भिन्न कहीं वोल्टेज आता है ऑन एलडीओ पे। कई बार क्या होता है, वोल्टेज डिवाइडर के द्वारा उसकी प्रोग्रामिंग की जाती है। किसी में क्या होता है कि ऑन एलडीओ के लिए बाहर से कुछ नहीं आता, वो मास्टर नेबल का कंसेप्ट होता है। जैसे आप देख रहे हो, जैसे RT8223P 13 नंबर ऑन एलडीओ मैंने बोलता हूं, ऐसे बोला क्या जाता है मास्टर नेबल। इस पिन पे वोल्टेज चाहिए। वोल्टेज कहां से आएगा? आईसी के अंदर से ही कोई ना कोई इंडिपेंडेंट करंट सोर्स लगा हुआ है, वहां से वोल्टेज आएगा। वोल्टेज अगर नहीं आया तो इसका मतलब आपकी आईसी फॉल्टी है। आप कह सकते हो कितना वोल्टेज आता है? 0.5 से ऊपर ही 3 वोल्ट के अप्रॉक्स मिलता है। 0.5 से लेकर 3 वोल्ट के बीच में आपको मिलेगा, ठीक है ना। फिर 3.3 वोल्ट एलडीओ, 5 वोल्ट एलडीओ। साथ ही साथ जहां पे रेफरेंस का कंसेप्ट है वहां पर मैंने रेफरेंस का भी जिक्र किया है कि यहाँ पर रेफरेंस का भी कंसेप्ट है। रेफरेंस क्या होता है? 2 वोल्ट, जिस बोर्ड में लोगे आपको 2 वोल्ट का रेफरेंस है स्टेप डाउन आईसी में। रेफरेंस के अलावा यहाँ पर मैंने कंसेप्ट और दिया है टॉन्सिल। अब टॉन्सिल में देखिए जहां एक्स लगा हुआ है मतलब कंसेप्ट है ही नहीं। अब टॉन्सिल है क्या? टॉन्सिल टाइम ऑन सेलेक्टर है ना, फ्रीक्वेंसी डिसाइड करता है कि आगे की क्या फ्रीक्वेंसी होगी। तो क्या है ना, एक सेटिंग्स है। अब सेटिंग्स क्या होता है? बोर्ड बनाने वालों के हिसाब से होता है कि कैसा सेटिंग्स दे। तो उस हिसाब से मैंने जो यहाँ पर ये डेटा बनाया है उसमें मैंने देखा, जैसे ये आईसी आती है TPS 514278। टॉन्सिल के आगे मैंने देखे क्या लिखा है, 2 के आगे हैश लगा दिया। हैश का मतलब क्या समझना, ये पिन ग्राउंड है। डायरेक्ट ग्राउंड भी हो सकता है, किसी रजिस्टर के द्वारा भी ग्राउंड हो सकता है। अब रजिस्टर के द्वारा ग्राउंड है तो वही 0 ओम का रजिस्टर होता है। अगर वो 0 ओम का रजिस्टर ड्राइव हो गया तो हो सकता है कहीं ना कहीं 3 वोल्ट 5 वोल्ट बनने में दिक्कत आए। तो इसलिए टॉन्सिल को भी हमें गौर करना है, करेक्ट। अभी नेगी सर भी टॉन्सिल के बारे में बता रहे हैं कि टॉन्सिल में अगर दिक्कत होता है तो हमारा विन सेक्शन पे उसका इफेक्ट होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है टॉन्सिल। फिर यहाँ पर देखिए बीएसटी 1 और 2। बीएसटी का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है चार्जिंग सेक्शन पे भी और यहाँ पर भी, कि जो हमारे जो
मॉसफेट्स होते हैं, क्योंकि देखिए बेसिकली क्या है, एक पीडब्ल्यूएम है, प्री प्रोग्राम पीडब्ल्यूएम होती है एक तरह से कि आपको 3 वोल्ट निकालना, आपको 5 वोल्ट निकालना है, किसी में पहले से इंफॉर्मेशन फिक्स होती है, किसी में फीडबैक के जरिए। तो कोई भी पीडब्ल्यूएम होगा, हाई गेट लो गेट मॉसफेट होते हैं, उन हाई गेट लो गेट मॉसफेट को ड्राइव करने के लिए क्या होता है, अंदर ड्राइवर होते हैं, ठीक है ना। तो जो जनरली लो गेट ड्राइवर होता है, लो गेट ड्राइवर की सप्लाई क्या हो जाती है हमारी 5 वोल्ट एलडीओ। 5 वोल्ट एलडीओ का और कोई काम नहीं है। अगर आप देखिए 5 वोल्ट एलडीओ मदरबोर्ड में इधर उधर कहीं नहीं जाता, वो उसी आईसी पे रहता है, मतलब वो इंटरनल आर्किटेक्चर के लिए यूज किया गया है ना। तो लो गेट ड्राइवर के लिए तो 5 वोल्ट होता है, हाई गेट ड्राइवर के लिए ज्यादा सप्लाई चाहिए ना, क्योंकि हाई गेट ड्राइवर किसको कंट्रोल कर रहा है, मेन मॉसफेट को। मेन मॉसफेट के ऊपर क्या है, 19 वोल्ट ज्यादा लोड है, तो उसको ज्यादा सप्लाई चाहिए। तो हाई गेट ड्राइवर की सप्लाई क्या होती है, बीएसटी। तो वही हिसाब किताब हो जाता है कि एक बार हमें क्या करना होता है, जनरेटर चलाना होता है। तो एक बार वो ऑलरेडी प्रोग्राम होता है कि एक बार को स्टार्ट हो गया आईसी, उसके बाद ऑटोमेटिक क्या होता है, उस हाई गेट ड्राइवर को बीएसटी के रूप में ज्यादा वोल्टेज मिल जाता है ना। तो फिर वो कंटिन्यू करके रखता है, जैसे सीएमएसआरसी और एसी टाइप का कंसेप्ट है, उसी तरह बीएसटी का कंसेप्ट है, बीएसटी और फेज का। तो यहाँ पर मैंने बीएसटी का भी जिक्र किया, क्योंकि कई बार क्या होता है बीएसटी के पिन पे आप अक्सर देखोगे कि 5 वोल्ट एलडीओ के आगे आपको डायोड लगा होता है। कई बार वो डायोड आईसी में इंटरनल होता है, लेकिन एक रजिस्टर कभी 0 ओम का, कभी 2.2 का, कभी 3 का अक्सर रहता है, लो वैल्यू रजिस्टर। एक कैपेसिटर जो कि फेज पिन से कनेक्ट होता है, अगर वो रजिस्टर में इशू आ गया, वो 2.2 ओम का है लेकिन फॉल्टी होकर के वो 10 के हो गया, आपका 5 वोल्ट 3 वोल्ट नहीं प्रोसेस में आता है ना, प्रोड्यूस नहीं होता। गौर करना चाहिए बीएसटी पिन पे भी, इसीलिए यहाँ पर मैंने बीएसटी का भी जिक्र किया कि आपको एक बार बीएसटी पिन देखना है। बीएसटी पिन पे देखना क्या है, जब 3 वोल्ट 5 वोल्ट फाइल पे नहीं आ रहा है तो बीएसटी पे आप क्या चेक करोगे, क्या वोल्टेज आना चाहिए। तो सिंपल सी बात है, बीएसटी पे जो आता है 5 वोल्ट एलडीओ से आगे एक डायोड लगा होता है ना। तो 5 वोल्ट अप्रॉक्स आपको बीएसटी पिन पे मिलेगा। कब मिलेगा, जब मेरा 3 वोल्ट 5 वोल्ट फाइल पे नहीं है। हमें वो चेक करना चाहिए। साथ ही साथ आप फुल टेस्टिंग में रजिस्टर को जरूर चेक कर ले, बीएसटी पिन के साथ जो रजिस्टर है वो प्रॉपर है कि नहीं। देन आपको देखिए आ गया एनेबल। जब इतनी सारी सेटिंग्स हमारी पूरी हो गई तो एनेबल। अब एनेबल में भी क्या है, यहाँ पर भी देखिए कंसेप्ट है अलग अलग आईसी के हिसाब से। अगर टोटल यहाँ पर मैं आईसी देखूं, यहाँ पर कितनी अब तक यूज में आई है 4 से लेकर 7 जनरेशन में, यहाँ पर आपको 19 आईसी का डिटेल है। इसके आगे और भी आईसी है, आईसी का पूरा डेटा है ये। इतनी आईसी अब तक यूज में आई है 4 से लेकर 7 जनरेशन में। तो इसमें भी देखिए, इस डिटेल्स में भी जो गौर करने वाली बात है, आईसी की सीरीज को पकड़िए, कितनी तरह की आईसी की सीरीज आती है। तो सीरीज में अगर आप देखोगे, जैसे टीपीएस की आईसी आती है, एक टीपीएस का मिलेगा, एक आरटी का आएगा, रिस्टेप का, वो आ गया, 2 सीरीज हो गई। एक एनबी सीरीज आता है, जैसे हम देखें एनबी 669, एनबी 670 है ना। एक एसवाई सीरीज आता है, वो फ्रीक्वेंसी सीक्वेंसी। तो ये होता है 4 सीरीज की आईसी मिलती है इसमें आपको, ठीक है ना। अब इसमें मैंने क्या दिखाया आपको, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने ले लिया NB680। NB680 के आगे क्या लिखा है, 12 का मतलब क्या है, यहाँ पर 12 पिन की आईसी है। उसके आगे क्या लिखा है, 5 वोल्ट। ये आईसी 5 वोल्ट के लिए बनी है, इसको आप 3 वोल्ट की जगह पे नहीं लगा सकते हो। कई बार क्या होता है ना, लेटेस्ट जनरेशन में ये प्रॉब्लम हो जाती है, हमारे पास बोर्ड आया सॉर्टिंग है, 5 वोल्ट में सॉर्टिंग है, 3 वोल्ट में सॉर्टिंग है, मतलब दोनों में से किसी कॉइल में सॉर्टिंग है, करेक्ट। अब सॉर्टिंग है, हमारा डाउट जाता है आईसी पे। अब आईसी पे डाउट जाता है कौन सी आईसी लगाए, पहला टेंशन तो ये कि लगाए कौन सी आईसी, है ना। एस्केमेटिक है नहीं, एक तो ये टेंशन हो जाता है। दूसरा टेंशन ये हो जाता है कि अब 2 अलग अलग हैं, 3 कौन सा 5 कौन सा, है ना। तो एक कंफ्यूजन ऑटोमेटिक क्रिएट हो जाता है, फिर वही हो जाता है, हमें बहाना मिल जाता है साइड पर वो, करेक्ट। तो उसका भी सॉल्यूशन आपको यहाँ से मिलता है कि आप उसके ऊपर कोड देखो, कोड क्या है, कोड से आप नंबर पता करो, गूगल पे जाके, मोबाइल सबके पास होता है, तुरंत आप पता कर सकते हो। नंबर पता चल गया, आगे आपको डिटेल मिल गया कि आईसी क्या 5 वोल्ट का। मैंने कह रहा हूँ डेटा सेट देखना है आपको, डेटा सेट का निचोड़ मैंने यहाँ पर दे रखा है कि आपको 5 वोल्ट के लिए फिक्स है 5 वोल्ट के लिए वो। क्योंकि जो पुराने जनरेशन होते थे ना, उसमें क्या होता था, एक ही आईसी के अंदर 2 एसएमपीएस होते थे, एक 3.3 वोल्ट के लिए, एक 5 वोल्ट के लिए।
लेटेस्ट जनरेशन में भी है कुछ बोर्ड में ऐसा, लेकिन मोस्टली क्या हमारा दोनों को अलग अलग कर दिया गया। पहले हम पहचानते भी थे 3 वोल्ट कहाँ है 5 वोल्ट कहाँ है, जैसे सिखाते भी थे तो ये बताते थे 2 कॉइल पास पास 4 मोस्फेट दिख जाए समझ जाना 3-5 वो है ना। अभी क्या होता है ऐसा भी देखने को मिलता है 3 इधर है 5 उधर है ना, वो पास पास वाला भी कॉन्सेप्ट नहीं है। अब तलाक हो गया उनका। ऐसा होता है, आप ये ले लो LS6771P 3 वोल्ट इधर है 5 वोल्ट इधर है, दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है ना, तो वहां पर एक कंसेप्ट फेल हो गया पास पास वाला है ना, आगे पीछे भी गया था। ठीक है ना। आई का मतलब मॉस्फेट इंटीग्रेटेड है, मॉस्फेट का टेंशन नहीं लेना। अब मॉस्फेट का टेंशन लेना भी चाहिए क्या? ये लेना चाहिए। अगर आप बेसिक लेवल पे जाओगे ना, मॉस्फेट का भी टेंशन लेना चाहिए। अगर 3-5 नहीं बन रहा है, मॉस्फेट को भी चेक करो। क्या चेक करो? इंपेडेंस पे लो पहले, उसकी गेट कनेक्टिविटी चेक करो। अक्सर हमसे मिस्टेक होती है, आईसी के पीछे लगे रहते हैं, बायोस के पीछे लग जाते हैं, आगे सॉर्टिंग ढूंढने के लिए चले जाते हैं, गेट की कनेक्टिविटी नहीं चेक करते हैं कि वो गेट प्रॉपर है कि नहीं। बात समझे ना, गेट की कनेक्टिविटी भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अक्सर होता है बोर्ड की क्वालिटी डाउन हुई है, ट्रैक अपने आप डैमेज हो जाते हैं, कट हो जाते हैं, है ना। अब उस गेट की कनेक्टिविटी प्रॉपर नहीं होती तो कई बार क्या होता है फॉल्स वोल्टेज मिलता है। हमें मिलना चाहिए 5 वोल्ट, मिल रहा है क्या 2 वोल्ट। अब 2 वोल्ट को हम सोचते हैं कहीं ना कहीं सॉर्टिंग है आगे, अब सॉर्टिंग के लिए आगे निकल पड़ते हैं। अब एसोसिएट आर्किटेक्चर है, ज्यादा गुंजाइश नहीं है, ज्यादा अगर गुंजाइश रखोगे तो गया है ना। तो वही है, देखिए अब हम लोग प्रॉब्लम भी यही फेस कर रहे हैं ना कि हमारे पास बोर्ड रिपेयरिंग में आता है, करने के लिए जाते हैं, करते करते कई बार होता है सीपीयू चला जाता है। अपने मन को पता है कि सीपीयू चला गया है ना, गया हमसे ही, पहले नहीं गया हुआ था, बताएंगे किसको होता है कि नहीं होता है। तो वही है कि आपको स्टेप लेना पड़ेगा। वो 2011-12 में जो नॉलेज आपने लिया, उस नॉलेज के दम पे आज रिपेयरिंग नहीं कर सकते। आपको नया नॉलेज अपने अंदर लाना होगा, और वही है इंडिया रेफिक्स सेमिनार में जो आप आए हो, एक नई शुरुआत के लिए, है ना। हर किसी को अपने अपने लेवल की एक नई शुरुआत करनी है। जो ऑलरेडी इन सब चीजों में माहिर है, उनको पता चला बायोस के बारे में, क्योंकि देखिए एक्सपर्ट कोई नहीं है। एक्सपर्ट कौन है, कैसे बनना है, मैं आपको पॉइंट्स बताऊंगा। क्या पॉइंट्स है एक्सपर्ट बनने के, आप देखोगे कि उस पॉइंट्स में से कितने को आप फुलफिल कर सकते हो। तो कहीं ना कहीं एक शुरुआत करनी पड़ेगी। एक्सपर्ट की कोई परिभाषा नहीं है। कोई अगर आप मान के चले कि हार्डवेयर के लेवल पे हीरो है, बायोस पे वो जीरो है। 10 साल 15 साल से रिपेयरिंग कर रहा है, कैसा भी जनरेशन दे दो, सीपीयू वगैरह रिवॉल्व कर रहा है, लेकिन जैसे बायोस की बात आती है साइड हो जाता है ना। किसी को आप देखेंगे कि हाँ पीसीएस रिवॉल्विंग, सीपीयू रिवॉल्विंग में माहिर है, लेकिन जब बोर्ड रिपेयर करने की बात आती है तो वहां पर पीछे हो जाता है, लेकिन रिवॉल्विंग में माहिर है ना। तो फिर एक्सपर्ट नहीं हुआ ना, वो पर्टिकुलर एक चीज में एक्सपर्ट हुआ, है ना। लेकिन यहाँ पर एक्सपर्ट कौन बनेगा? जो सब कुछ जानेगा। पॉसिबल नहीं सब कुछ एक साथ लेकर के चलना। तो देखिए यहाँ पर आपके सारे सवालों का जवाब है। अगर आप कहीं ना कहीं सोचे, कहीं ना कहीं आप फंसते हो तो कोडिंग मैंने दे दी, आपका काम आसान हो गया कि अगर किसी आईसी के ऊपर कोड आ रहा है तो कोड से हमें आईसी का नंबर कैसे मिलेगा। साथ ही साथ आपको ये भी पता चल गया 3 वोल्ट का है कि 5 वोल्ट का, ये भी एक टेंशन रहती है, ये हमारा क्लियर हो गया। साथ ही साथ एक सीक्वेंस मिल गया मुझे कि मुझे कैसे कैसे चेक करना है। सीक्वेंस मिल गया आपको, यही मेरा सीक्वेंस है, 1 2 3 मैंने नहीं किया, ऐसे ऐसे आपको चलना है। उसके अलावा किस पिन पे क्या आता है ना, ये भी चेक करना पड़ता है। क्योंकि जैसे हमारे पास वोल्टेज का सीक्वेंस था, उसी तरह हर आईसी का सीक्वेंस होता है काम करने का, कि वो आईसी काम कैसे करेगी, फाइनल आउटपुट जो देगी वो कैसे स्टेबल होगा, है ना। फाइनल पॉइंट ये होता है कि फाइनल आउटपुट जो निकले वो स्टेबल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वो आउटपुट दिया फिर चला गया, ये भी नहीं होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए। ये मेरा फाइनल पॉइंट है। तो उस फाइनल पॉइंट को क्लियर करने से पहले उस आईसी की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, एक बेसिक नॉलेज आपके पास होना चाहिए, है ना। वो नॉलेज क्या है, तो उसको हम इस तरह स्टेप बाय स्टेप लेंगे।
ये बेसिक से थोड़ा आगे का नॉलेज है, बेसिक लेवल तो कुछ और है ना। जैसे मैंने आपको गेट कनेक्टिविटी की बात बताई, बेसिक चीजें हैं, लेकिन क्या होता है ना, बेसिक भूल जाते हैं, गेट कनेक्टिविटी नहीं चेक करते हैं, बहुत जरूरी हो जाता है। मॉसफेट का इंपेडेंस चेक करना, सोर्स टू ड्रेन, ड्रेन टू सोर्स, मॉसफेट का लीकेज चेक करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, नहीं ध्यान देते हैं, है ना। तो वो चीजें बेसिक्स है जो कि हमें पता होना चाहिए। उसके बाद हम इस पॉइंट्स पे आते हैं। एडवांस लेवल तो देखिए वो हो जाता है डीएसओ से हम डेटा क्लॉक को चेक करते हैं, वो है डीप लेवल, एडवांस लेवल, वो बहुत दूर की बात है। पहले ये बेसिक्स तो क्लियर करो, तब आप डीएसओ लेवल पे जाओ, है ना। तो यहाँ पर देखिए 3.3 वोल्ट 5 वोल्ट एनेबल। अब इस एनेबल में देखिए जो भी हमारे जिस आईसी के आगे आई लगा हुआ है इंटीग्रेटेड, तो हो गया 3 वोल्ट का अलग आईसी है, 5 वोल्ट का आईसी अलग है। तो एनेबल क्या है, एक ही होगा, या तो 3.3 वोल्ट एनेबल या फिर 5 वोल्ट एनेबल। देन यहाँ पर देखिए एनेबल आने के बाद यहाँ पर एक और वर्ड है CS1 CS2। अब ये क्या है CS1 CS2? किसी स्कीमेटिक में आपने देखा भी होगा CS1 CS2 लिखा होता है, किसी में इसका नाम IP लिखा हो जाता है, किसी में इसी का नाम ट्रिप होता है। अब ट्रिप से भी नहीं समझे तो एंट्रिप के नाम से जरूर समझते होंगे, एंट्रिप, है ना। तो वही पिन है ये, तो CS है करंट सेटिंग्स की पिन है, आउटपुट में जो करंट की सेटिंग्स होगी, क्या एम्पेयर होगा, उसकी पिन है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये पिन भी, अगर आप एंट्रिप कॉन्सेप्ट को लेके चले। अभी देखिए जो एनेबल है 3.3 वोल्ट एनेबल, 5 वोल्ट एनेबल। इधर देखिए देखिए 3.3 वोल्ट एनेबल, 5 वोल्ट एनेबल, मैंने यहाँ पर XX लगा रखा है, करेक्ट। XX मतलब 3.3 वोल्ट, बिना माइक के आपको आ जा रहा है। अब देखिए हर आईसी को अगर आउटपुट देना है तो एनेबल जरूरी है, लेकिन हम यहाँ पर क्या देख रहे हैं, एक आईसी ऐसी है यहाँ पर देखिए TPS 1125 XX मतलब है ही नहीं, 3.3 वोल्ट एंड 5 वोल्ट एनेबल का कंसेप्ट नहीं है, लेकिन एनेबल तो चाहिए। तो इसमें क्या क्या एनेबल कैसे किया गया, तो आप देखिए CS1 CS2 को नीचे लाया, तो मैंने क्या लिखा है यहाँ पर 1EN 6EN, यहाँ पर लास्ट में मैंने लिखा है एंट्रिप कंसेप्ट, है ना। तो यही इस पिन का इंपॉर्टेंस है, इस पिन का CS1 CS2 जिस पे लिखा है, इसका यही इंपॉर्टेंस है कि अगर इस पिन के जरिए आईसी ऑन भी हो सकती है, आईसी ऑफ भी हो सकती है, तभी बोला ना एंट्रिप, एनेबल भी करेगा, ट्रिप भी करेगा। तो जैसे TPS 51125 में क्या होता है, जो ये पिन है CS की पिन, ये हमारी क्या होनी चाहिए, हाई इंपेडेंस पे होनी चाहिए, कभी भी लो इंपेडेंस पे नहीं जानी चाहिए। अगर लो इंपेडेंस पे जाएगा तो हमारा क्या हो जाएगा, हमारा आईसी कभी भी एनेबल नहीं होगा। एक पॉइंट तो ये है कि लो इंपेडेंस नहीं होना चाहिए। अब दूसरा पॉइंट क्या होता है, ये CS वाली पिन जो है हमारी, इस पिन के साथ हमेशा आप देखोगे एक रजिस्टर ग्राउंड होता है, एक रजिस्टर लग के ग्राउंड होता है, करेक्ट। कभी 100 ओम का, 100 किलो का, कभी 124 किलो का, तो वो जो रजिस्टर ग्राउंड होता है ना। अब देखिए ये जो CS वाली पिन है जहाँ पे एंट्रिप कंसेप्ट है, उसमें क्या होता है, एनेबल करने के लिए वोल्टेज तो चाहिए, वोल्टेज कहीं बाहर से नहीं आता, आईओ चिप नहीं देता वोल्टेज, वोल्टेज आईसी खुद जनरेट करता है। वो वोल्टेज जनरेट हुआ, बिल्कुल सही वोल्टेज होना चाहिए। अगर वो वोल्टेज में 1% का भी टॉलरेंस आएगा, आपके स्टेप डाउन आईसी ये वाली काम नहीं करेगी, बात समझ रहे ना। तो हमें ये भी पता होना चाहिए वहां पर वोल्टेज क्या बनेगा। TPS 51125 की बात करें, एंट्रिप पिन जो कि एनेबल है, वोल्टेज क्या बनेगा, एक तो ये होगी पॉइंट, दूसरा लो इंपेडेंस तो होना ही नहीं चाहिए। तो वही होता है कि आपका क्या होता है, इस तरह करके ये आपको रजिस्टर मिल गया। ज्यादा नहीं बोलूंगा, रजिस्टर की वैल्यू आपको पता है,
ठीक है ना। अगर 100, यहाँ पर आप समझ लीजिए अगर ये 100 ओम का रजिस्टर है 100 किलो का, तो 100 किलो का मतलब 1 वोल्ट, मुझे यहाँ पर 1 वोल्ट मिलना चाहिए। 124 किलो है तो 1.24 वोल्ट मिलना चाहिए। ये कंसेप्ट हो गया। ध्यान रखिएगा 100 किलो का रजिस्टर है तो 100 किलो ही होना चाहिए। अगर उसकी वैल्यू थोड़ी भी 1% से भी ऊपर नीचे हो गई, वोल्टेज यहाँ पर बदल जाएगा। आईसी की जो करंट सेटिंग्स को लेके इंफॉर्मेशन है वो भी बदल जाएगी। एनेबल के लिए तो इंफॉर्मेशन ले लिया, लेकिन आउटपुट करंट सेटिंग्स का इंफॉर्मेशन बदल गया तो हमारी वो आईसी 3 वोल्ट 5 वोल्ट को ड्राइव नहीं करेगी। और यही इस पिन का इंपॉर्टेंस हो जाता है कि टीपीएस 51125 में इस पिन का यूज कैसे किया गया। एक तो एनेबल करने के लिए, एक आउटपुट करंट सेटिंग्स के लिए। दूसरी सीरीज जो है उसमें भले इस पिन का यूज एनेबल के लिए नहीं किया गया, लेकिन एक फंक्शन तो हमेशा इसका CS1 CS2 का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पिन हो जाता है। कई बार क्या होता है ना कि अगर इस पर गौर नहीं करते हैं तो प्रॉब्लम हमारा सॉल्व नहीं होता। आप आईसी पे आईसी बदलते रहो, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। तो इस पिन को भी हमें देखना है। उसके आगे फीडबैक बहुत ज्यादा जरूरी है। फीडबैक इसलिए जरूरी है क्योंकि फीडबैक का यूज क्या होता है। आउटपुट में कोई एरर आ गया, वोल्टेज में एरर आ गया, 5 वोल्ट से कम हो गया या 5 वोल्ट से ज्यादा, उसका करेक्शन है सीधा सीधा कि आउटपुट में क्या वोल्टेज है ना, कितना वोल्टेज है, उसका एक अंश जो होता है भेजा जाता है आईसी को कि आईसी समझ जाए कि मेरा आउटपुट में वोल्टेज सही है। उसी हिसाब से वो मैनेज करता है अपने हाई गेट लो गेट को, है ना। सिंपल फंडा है। अगर आईसी को इंफॉर्मेशन गलत मिले, कई बार होता है ना कि चलिए कॉइल पे मेरा 5 वोल्ट बन रहा है, अब आईसी को इंफॉर्मेशन जाननी चाहिए 5 वोल्ट के मुताबिक। फीडबैक में अक्सर क्या होता है, वोल्टेज डिवाइडर का यूज किया जाता है रजिस्टर के जरिए। रजिस्टर हो गए खराब, इंफॉर्मेशन बदल गई, आईसी को क्या लगा भाई, जैसे कि होता है ना 5 वोल्ट नहीं जा रहा है, वहां पे 3 वोल्ट आ रहा है। आईसी क्या करेगा, अपना ड्यूटी साइकिल बढ़ा देगा, जो गेट ड्राइव है उसको बढ़ा देगा। रिजल्ट क्या होगा, आईसी शॉर्ट। तो आईसी कभी हीट होने लगेगी, कभी क्या होगा, मॉसफेट को शॉर्ट कर देगा। इस तरह की प्रॉब्लम आती है कि मॉसफेट लगाते हैं, मॉसफेट शॉर्ट हो जाता है, दूसरा लगा है वो भी शॉर्ट हो जाता है। बात समझ रहे हो? तो यहाँ पर पॉइंट यही मिलता है कि आईसी को इंफॉर्मेशन गलत जा रही है। अब आईसी को इंफॉर्मेशन गलत जा रही है तो यही करेगा। अगर उसको कम वोल्टेज का इंफॉर्मेशन है तो वोल्टेज ज्यादा करेगा, जबकि वहां पर ऑलरेडी 5 वोल्ट बन गया, फिर भी वो ज्यादा करने की कोशिश करेगा। हो गया वहीं पर काम। कई बार क्या होता है, कम वोल्ट ज्यादा वोल्टेज की इंफॉर्मेशन मिल जाती है, तो उस केस में क्या होता है 5 से 2 वोल्ट हो गया, है ना। तो यही होता है। इस पिन पे भी हमें गौर करना है, फीडबैक। अब फीडबैक का भी कांसेप्ट क्या है ना कि किसी आईसी में कांसेप्ट है, किसी में नहीं है फीडबैक का। फीडबैक की जगह एक वर्ड का यूज किया जाता है, वीओ, वोल्टेज आउटपुट सेंस, वीओ पिन। आप देखोगे फीडबैक का यूज नहीं किया, वीओ का यूज किया, तो वहां पर वीओ भी आपको देखना है। वीओ की सेटिंग्स क्या है, फीडबैक अक्सर आपको वोल्टेज डिवाइडर के द्वारा प्रोग्राम किया जाता है। वीओ क्या है, डायरेक्ट आउटपुट का सेंस है। इस पिन के जरिए 2-3 काम किए जाते हैं, तो एक काम क्या हो जाता है, एज ए फीडबैक पे सर्व करना, ठीक है ना। तो जहां पर फीडबैक का कंसेप्ट है वहां पर क्या आता है, वीओ का क्या वोल्टेज होगा, वीओ पे जो हमारा आउटपुट वोल्टेज है वही हमें उस पिन पे मिलना चाहिए। अगर इस बीच में इस कनेक्टिविटी में कोई इश्यू आ गया तो फिर वही होगा, आईसी को फीडबैक नहीं मिला तो आगे आपको इश्यू क्रिएट करेगा, वो आगे फिर वोल्टेज को प्रोड्यूस नहीं करेगा, करेक्ट। देन आपको आ गया पावर गुड 1, पावर गुड 2। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसका, पावर गुड 1 और पावर गुड 2 का आगे के सीक्वेंस के लिए। तो अब ये डेटा हो गया आपका स्टेप डाउन आईसी का।